डिजिटल शिक्षा के क्षेत्र में भी, यानी शिक्षा से लेकर के सुरक्षा तक, भारत को रक्षा उत्पादन के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने का हो, या भारतीय रेल को, जिसने भारत की पब्लिक ट्रांसपोर्ट की एक बेहतरीन सुविधा को आगे बढ़ाने में मदद की है, ये सभी चीजें आगे बढ़ रही हैं। इसमें सीएल एक बड़ी भूमिका के रूप में अपना दक्षता का लाभ भारत को प्रदान कर रहा है। एक अभिनंदनीय प्रयास है।